तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका दोस्त एफ एस फंटास। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए। और हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए मज़ेदार ट्रिक एंड ट्रिक्स आप लाते देखेंगे कि रहते भाई हैं। इंटरनेट अभी नहीं है, यू आर ऑफलाइन। तो दोस्तों अब जो है, अब मैं आपको बताता हूं कि आप एरोप्लेन मोड चालू रख के भी कैसे इसे चला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना होगा एक छोटा सा काम। आपको चले जाना होगा अपने मोबाइल के डायलर में। यहाँ से आपको डायल करना होगा एक छोटा सा कोड *#*4636 ## और उसके बाद में एक बार और स्टार। दोस्तों आप इस कोड को कहीं नोट करके रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं यहाँ पर स्टार जैसे ही दबाऊंगा तो ये जो है ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो चलिए अब मैं दोस्तों, आपको क्या करना है, ये फोन इंफॉर्मेशन वाले पहले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर जैसे ही आप जाएंगे तो नीचे दोस्तों आप एक ऑप्शन पाएंगे जिसका नाम है सेलुलर रेडियो पावर। तो दोस्तों ये ऑप्शन बाय डिफॉल्ट बंद होता है। अगर आप इसे चालू कर देंगे तो दोस्तों आप जो है अपने मोबाइल में एरोप्लेन मोड चालू रख के भी इंटरनेट चला पाएंगे। चलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, अब मैं क्रोम ओपन कर लेता हूं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये खुल गया है भानगढ़। और चलिए मैं इसे ओपन कर देता हूं विकिपीडिया में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भानगढ़ जो है इंडिया का सबसे डरावना स्थल है। यहाँ पे भूत प्रेत पाए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है मेरा इंटरनेट काम कर रहा है। मैं फिर से आपको एक बार बता दूं कि यहाँ पे एरोप्लेन मोड जो है चालू है। तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से आप अपने एरोप्लेन मोड को चालू रख के भी मोबाइल के डेटा से इंटरनेट चला सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नए